बहन चोद क्यों रे मादर चोद। बकचोदी मत कर लौड़े। रुको पकड़ मादर चोद पकड़ भोसड़ी पकड़ ले बहन के लौड़े रुक तेरी बहन ले मादर चोद पकड़ बहन के लौड़े मादर चोद अभिजीत पता क्या ये क्या पकड़ रहे हो मादर चोद। एक गांड पे रैप्टा मारा ना सड़क पे हकता फिरेगा। अरे अरे लौड़े की बहन हट ले ले होश में आओ भैया। ये लौड़े ये देख बहन चोद ये क्या छेड़ा भोसड़ी।